Hello everyone, Jai Shri Shyam. In this video, we are going to discuss CA Inter May 2021 costing RTP and basically the question number 2, question number 4, question number 5, question number 11 and question number 12. These 5 questions are comparatively relevant from examination point of view. So you must mark down these questions and you must see these questions at least 3 to 4 times before the examination. So now we will start one by one from the question number 1. And this, please remember, this is the quick revision. So we are going to cover up the entire questions in a very fast manner. Thank you. Question number 1 from material costing. A Limited produces a product X using a raw material D. To produce 1 unit of X, 4 kg of D is required. 4 kilo D ki hame requirement hoti hai 1 kilo product X ko banane ke liye ya 1 unit ko product X ke banane ke liye. As per the sales forecast conducted by the company, it will be able to sell 20,000 units of X in the coming year. अगले साल तक वो जो है 20,000 units उसकी बेच पाएंगे. The following are the information related to the raw material D. The reorder quantity is 400 kg less than economic order quantity. तो reorder quantity जो है वो UQ से 400 किलो कम होगी. Maximum consumption per day is 40 kg more than the average consumption per day. जो भी average consumption आएगी एक दिन की उसमें 40 किलो ज़्यादा मतलब उसमें 40 kg आप ऐड कर दीजिएगा, that will be the maximum consumption. Opening stock is 2000 kg. Time required to get the raw material from the suppliers is 4 to 8 days. Okay, so this is the minimum time, this is the maximum time. Purchase price is 250 per kg. There is an opening stock of 1800 units of finished product X. So हमारे पास 1800 units X के हैं. Demand कितनी estimated है? 20,000. 1800 units हमारे पास opening stock पड़ा हुआ है, तो accordingly हमें कितना चाहिए होगा वो देखना होगा. Carrying cost is 14% per annum. This percentage will be applied on purchase price. ये हमें पता है. To place an order, company has to incur 1340 on paper and documentation work. From the above information, find out the following in relation to raw material D. Reorder quantity, maximum level, minimum level. Calculate the impact on profitability of the company by not ordering EOQ. 300 दिन आपको एक साल में लेने. तो बहुत ही सरल सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ ऐसा है नहीं. 20,000 यूनिट्स हैं, उसमें से आप सबसे पहले देखिए 1800 यूनिट्स का फिनिश स्टॉक आपके पास पड़ा हुआ है, तो आपको फ्रेश यूनिट्स कितने प्रोड्यूस करने पड़ेंगे? 18,200. 4 केजी का मटेरियल लगेगा एक यूनिट में, तो 18,200 इंटू 4 केजी, 72,800 केजी रॉ मटेरियल आपको चाहिए. ठीक है, अब इसके बाद देखें तो जो रॉ मटेरियल डी है उसका ओपनिंग स्टॉक आपके पास कितना पड़ा हुआ है? 2000 केजी. यस और नो? सो दिस माइनस दिस, एनुअल डिमांड जो होगी आपकी रॉ मटेरियल डी की वो कितनी होगी? 70,800 केजी. तो एक ये सबसे बड़ा रेलिवेंट पॉइंट. इसके बाद ई ओ क्यू, 2 इंटू एनुअल डिमांड into original cost divided by carrying cost per unit per annum. तो annual demand पता है, ordering cost पता है, carrying cost per unit per annum हमें सब पता है. 2 into this, ordering cost was 1340 और 14% of 250 is carrying cost per unit per annum. ठीक है, तो ये आ गया आपका EOQ, that is 2328 kg. Got it? अब इसके बाद हमारे पास reorder quantity आ जाती है which is 400 kg less than EOQ. तो इसमें 2328 में से आप 400 kg minus कर देंगे तो आपके पास जो है वो reorder quantity आ जाएगी. Yes or no? देखिए EOQ minus 400 kg, तो ये आपकी reorder quantity आ गई, पहला solution. Then आपको निकालना है maximum stock level. तो सबसे पहले आप reorder level निकालिए which is maximum consumption per day into maximum lead time. Yes or no? अब देखिए बड़ा सिंपल है, एनुअल डिमांड जो है हमने देखा था कितनी होगी. एनुअल डिमांड जो होगी दैट विल बी 70,800 केजी और यहाँ पे हमें 300 डेज लेने एक ईयर में. तो अगर हम देखें तो 70,800 डिवाइडेड बाय 300 डेज हमारी एवरेज कंजम्पशन एक दिन की कितनी आ जाएगी? तो ये हमारी आ जाएगी लगभग 236. 7800 डिवाइडेड बाय 300, एवरेज कंजम्पशन पर डे विल बी 236 के जी. और उसने कहा था मैक्सिमम कंजम्पशन पर डे जो है वो 40 के जी ज़्यादा होगी एवरेज कंजम्पशन से. एवरेज कंजम्पशन निकल गया ई ओ क्यू डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ ईयर्स करके, उसमें प्लस 40 कर दीजिए तो दिस इज द मैक्सिमम कंजम्पशन पर डे. गॉट इट? सो 236 प्लस 40 कम्स आउट टू बी 276 और मैक्सिमम लीड टाइम है 8 डेज, तो इंटू 8 कर दीजिए, 276 इंटू 8, दिस कम्स आउट टू बी 2208 के जी. दिस इज द री ऑर्डर लेवल. नाउ अब इसके बाद अगर हम देखें मिनिमम कंजम्पशन पर डे कितना होगा, तो आपके पास मैक्सिमम कंजम्पशन आ गया, एवरेज कंजम्पशन आपको पता ही है 236. यस और नो? तो इसके बेसिस पे
फॉर्मूला लगा के एवरेज कंजम्पशन इज मिनिमम प्लस मैक्सिमम बाय टू, आप मिनिमम कंजम्पशन निकाल सकते हैं विच इज 196 kg. अब सब कुछ निकल जाएगा हमारा. सबसे पहले नेक्स्ट निकालना है मैक्सिमम स्टॉक लेवल विच इज रीऑर्डर लेवल प्लस रीऑर्डर क्वांटिटी माइनस मिनिमम कंजम्पशन इंटू मिनिमम लीड टाइम. मिनिमम लीड टाइम इज 4, मिनिमम कंजम्पशन हमने निकाला अभी 196, रीऑर्डर क्वांटिटी इज 1928 जो कि हमारा इससे पिछले वाले पार्ट का पार्ट था. रीऑर्डर लेवल क्या होगा? रीऑर्डर लेवल हमने अभी ऊपर देखा मैक्सिमम कंजम्पशन पर डे इंटू मैक्सिमम लीड टाइम 2208 kg. तो यहाँ पर ये सारी फिगर सॉल्व करके आपका 3352 kg आ जाता है मैक्सिमम स्टॉक लेवल. मिनिमम स्टॉक लेवल इज रीऑर्डर लेवल माइनस एवरेज कंजम्पशन इंटू एवरेज टाइम. रीऑर्डर लेवल इज दिस, एवरेज कंजम्पशन हमने 236 निकाली थी. मिनिमम अगर एवरेज लीड टाइम की बात करें तो दिस इज मिनिमम प्लस मैक्सिमम डिवाइडेड बाई टू, सो दिस इज 6 days 792 kg. तो तीनों पार्ट्स बड़े आसान थे, कुछ इसमें टेक्निकल नहीं है. इम्पैक्ट क्या हुआ प्रॉफिटेबिलिटी पे अगर आपने ईओक्यू से ऑर्डर नहीं किया? देखिए अगर ईओक्यू ऑर्डर करते 2328 तो नंबर ऑफ ऑर्डर्स कितने होते? 70,800 kg डिवाइड बाई 2328 दैट इज 30.41, जिसको आप राउंड ऑफ करके 31 ऑर्डर्स ले सकते हैं. उस केस में आपकी कॉस्ट आती 31 ऑर्डर्स इंटू 1340 दैट इज 41,540. एवरेज इन्वेंट्री जो आप निकालते हैं वो किस तरीके से निकालते हैं? ईओक्यू हाफ ऑफ ऑर्डर साइज, ऑर्डर साइज इज 2328 दैट इज ईओक्यू डिवाइड बाई टू, ठीक है 1164. इसको आप बेसिकली ऐड कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे कैरिंग कॉस्ट पर यूनिट पर एनम से विच इज 35. वो कैसे आया? 250 का 14%, तो दिस इज 40,740. सो दिस इज 4740 इज द कैरिंग कॉस्ट टोटल एंड दिस इज द टोटल ऑर्डरिंग ऑन दिस प्लस दिस इज टोटल कॉस्ट. यस ऑर नो? देखिए कोई डिस्काउंट तो अवेलेबल है नहीं, क्वांटिटी डिस्काउंट, यस ऑर नो? तो परचेज प्राइस को लेने की जरूरत नहीं है. अभी आप 1928 ऑर्डर कर रहे हो जिसकी वजह से आपके नंबर ऑफ ऑर्डर्स लग रहे हैं 36.72 या आप कह सकते हैं 37 ऑर्डर्स. तो ऑर्डरिंग कॉस्ट आपकी आ जाती है 37 ऑर्डर्स इंटू दिस, ठीक है. एवरेज इन्वेंट्री की बात करें हाफ ऑफ ऑर्डर साइज, यहाँ पे ऑर्डर साइज कितना है 1928, सो 1928 डिवाइडेड बाय 2 कम्स आउट टू बी 964 kg. तो कैरिंग कॉस्ट इसको आप 35 से इंटू करेंगे 33,740, तो टोटल कॉस्ट आ जाता है 83,320. तो अगर आप देखें तो अभी आपकी टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट प्लस टोटल कैरिंग कॉस्ट का जो सम है 83,320 है, जो कि ईओक्यू पे होता 82,280. तो डिफरेंस जो है आपको कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है 1,040 rupees का, ये आप एक्स्ट्रा कॉस्ट इनकर कर रहे हैं. क्वेश्चन नंबर टू, JBL सिस्टर ऑपरेट्स अ बुटीक विच वर्क्स फॉर वेरियस फैशन हाउसेस एंड रिटेल स्टोर्स. इट हैज एम्प्लॉयड 26 वर्कर्स एंड पेज देम ऑन टाइम रेट बेसिस. ऑन एन एवरेज एन एम्प्लॉय इज अलाउड 8 hours फॉर बुटीक वर्क ऑन अ पीस ऑफ गारमेंट. एक एम्प्लॉय को 8 घंटे अलाउड हैं एक पीस पे काम करने के लिए. इन द मंथ ऑफ दिसंबर 2 वर्कर्स M&J वर गिवन 15 पीसेज एंड 21 पीसेज ऑफ गारमेंट्स रिस्पेक्टिवली फॉर बुटीक कर. द फॉलोइंग आर द डिटेल्स ऑफ देयर वर्क. उनकी वर्क डिटेल्स आपके पास है. M जिसको 15 पीस असाइन हुए थे उसने 100 आर्स लिए. J जिसको 21 पीस असाइन हुए थे उसने 140 आर्स लिए. ठीक है, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन अभी तक गिवन है, क्या करना है कैसे कुछ नहीं बताया. वर्कर्स को हम बोनस पे करते हैं एज पर हालसे सिस्टम. द एग्जिस्टिंग रेट ऑफ वेजेस जो है उनका 60 पर आर है. ओके, एज पर द न्यू वेजेस एग्रीमेंट वर्कर्स को 72 पर आर मिलेंगे विद इफेक्ट फ्रॉम 1st January. अच्छी बात है. एट द एंड ऑफ द मंथ दिसंबर 2020 अकाउंटेंट ऑफ द कंपनी हैज स्ट्रॉन्गली कैलकुलेटेड द वेजेस टू दीज वर्कर्स टेकिंग 72 पर आर. जो इनका अकाउंटेंट था उसने चंदन सर से क्लासेस नहीं ली थी और उसने गलती कर दी कि 60 की जगह 72 के हिसाब से वेज रेट कंप्यूट कर दिया, इसीलिए चंदन सर से क्लासेस ले लेनी चाहिए. अब इसके बाद क्या पूछा है उन्होंने, कैलकुलेट द लॉस इनकर्ड ड्यू टू इनकरेक्ट रेट सिलेक्शन. क्या लॉस हुआ, कितना लॉस हुआ ये बताना है, कोई दिक्कत नहीं बता देते हैं. देखिए कितने कितने गारमेंट्स असाइन हुए थे, 15 और 21, ये सुनो. स्टैंडर्ड टाइम कितना है बच्चे एक बात बताओ, 8 hours का है ना, तो उस हिसाब से टाइम कितना लगना चाहिए था, 15 into 8 120 hours, 21 into 8 168 hours. लिया कितना इन्होंने, 100 hours, इन्होंने 140 hours, तो इन्होंने टाइम सेव किया 20 hours और इन्होंने सेव किया 28. यहाँ तक आपको क्लियर है वर्किंग? देखो वर्किंग नोट्स की बहुत वेटेज होती है, मान के चलिए 40-50% वेटेज वर्किंग नोट्स की होती है, इसलिए उसे प्रॉपरली आपने बनाना है. और वर्किंग नोट्स में बनाना क्या होता है, हर छोटी सी छोटी चीज़ जो आप कंप्यूट मुँह जुबानी कर रहे हैं वो आप वर्किंग नोट में ज़रूर निकालें, बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है. चलिए कम टू द पॉइंट, अब हुआ क्या, हम उन्हें हालसे के हिसाब से देते हैं. सबसे पहली चीज़ हमने उनको 72 पर आर से कैलकुलेट करके सारी चीज़ें दे दी, जबकि हमें देना था किस हिसाब से, 60 के हिसाब से. तो एक तो हमने बेसिक वेज भी गलत दे दी और उसके हिसाब से बोनस भी गलत चला गया. ठीक है,
अब कैसे क्या गलत हो गया, बड़े ध्यान से एक एक चीज समझना भाई। हमने बेसिक वेजेस देनी थी 100 × 60 के हिसाब से, ये सो नो 100 × 60 के हिसाब से देना था, लेकिन हमने 100 × 72 के हिसाब से दे दिया, तो 12 रुपये पर आर का लॉस हुआ। तो कैलकुलेशन ऑफ लॉस इनकर ड्यू टू इनकरेक्ट रेट सिलेक्शन, बेसिक वेजेस में 12 का 100 आर्स पे, तो यहाँ पे इन्होंने सीधे ऐसे कर दिया है। आप ऐसे भी कर सकते हैं, और रादर देन आप ऐसे भी कर सकते हैं कि 60 × 100 देते 6000, 72 × 100 7200, तो यहाँ पे ब्रैकेट में लॉस 7200 माइनस 6000 1200 दिखाते। जे के केस में देखा जाए तो 140 आर्स लिए, ठीक है, तो 140 × 60 जो है पेमेंट होनी थी, बट हो कितनी गई 140 × 72, तो लॉस कितना हुआ इसमें देखा जाए तो 140 × 12 1680 का। तो ये तो बेसिक वेजेस में लॉस है। अब अकॉर्डिंगली बोनस की भी कंप्यूटेशन गलत हो गई होगी, क्योंकि देखो यहाँ पर इन्होंने 20 घंटे सेव किए, 120 अलाउड था, 100 घंटे लिए 20 घंटे सेव किए, तो हमने उस 20 घंटे पे उन्हें बोनस भी दे दिया होगा, और वो बोनस जो है कायदे से हमें 60 पर आर से देना था, बट वो भी हमने 72 से दे दिया होगा, यस और नो। तो अच्छा, हाल से में बोनस कितने पे दिया जाता है, 50% ऑफ टाइम सेव्ड पे, टाइम सेव कितना था 20, तो 20 आर्स का 50% दैट इज 10 आर्स, और नुकसान कितना हुआ हमें 12 रुपये का, क्योंकि 60 की जगह 72, तो इंटू 12। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसे एग्जाम टाइम पे रिवाइज करना है, तो 120 रुपये का बोनस में लॉस हुआ। सेम वे यहाँ पर देखा जाए 28 आर सेव हुए थे, तो 28 का 50% क्योंकि 50% पे बोनस देते हैं, और 12 रुपये का हमें नुकसान हुआ, तो कितना हो गया 168 रुपीज़ का टोटल लॉस, 288। तो यहाँ पे देखा जाए एक्सेस वेजेस पेड हुई 1320, यहाँ एक्सेस वेजेस पेड हुई 1848, तो हमें कितना नुकसान हुआ, सबसे पहली चीज जो उससे हमसे पूछी थी वो हमने निकाल दी। कैलकुलेट द लॉस इनकर ड्यू टू इनकरेक्ट रेट सिलेक्शन हैड रोवन सिस्टम ऑफ बोनस पेमेंट फॉलो, कह रहा है भैया अगर रोवन फॉलो किया होता तो क्या हाल होता। अरे रोवन फॉलो किया होता तो देखो बेसिक वेजेस का नुकसान तो वही होता, नुकसान तो सिर्फ बोनस में चेंज होता ना। अब बोनस में भी कितना नुकसान हो जाता, देखो रोवन में क्या होता है, बोनस कैसे देते हैं, टाइम टेकन बाय टाइम अलाउड इनटू टाइम सेव्ड, यस और नो। टाइम टेकन कितना 100, अलाउड कितना था 120, सेव कितना किया इसने 20, ये तो आपको समझ आ रहा होगा, इसमें कुछ नहीं है। और हमें नुकसान कितने का हुआ है, 12 रुपये का नुकसान हुआ है, यस और नो। 72 − 60 12 रुपये का, तो यहाँ पे 200 रुपये आ गए। सेम वे अगर देखा जाए जे के केस में तो 140 आवर्स लिए, 168 आवर्स उनको अलाउड थे, और टाइम सेव है 28 और इनटू 12 पे, तो उस हिसाब से एक्सेस वेजेस उनकी इतनी पेमेंट हुई, ठीक है। तो हमने हालसे से भी निकाल दिया, हमने रोवन से भी निकाल दिया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद वो आपसे पूछा है कैलकुलेट द लॉस सेविंग से रोवन सिस्टम ऑफ बोनस पेमेंट हैड फॉलोड, कितना जो है आप लॉस होता या सेविंग्स होती अगर आप रोवन सिस्टम को ही फॉलो कर रहे होते। तो देखो बड़ी सीधी सी चीज़ है, इसके अंदर आप हाल से फॉलो कर रहे थे तो 1320 चले गए एक्सेस में, आप रोवन फॉलो करते तो एक्सेस में कितने जाते 1400 रुपये जाते, ये सुनो। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो रोवन में तो और नुकसान होता, कितने रुपए का 80 रुपये का। सेम वे अगर वहाँ देखा जाए तो आपने 1848 एक्सेस पे किए, रोवन में करते तो 1960, तो और ही ज़्यादा नुकसान होता 112 का। तो कहीं ना कहीं देखा जाए 192 रुपीज़ का ओवरऑल एक्स्ट्रा नुकसान होता अगर हम रोवन सिस्टम को फॉलो कर रहे होते, तो बेटर था कि हम हाल से ही चल रहे थे। डिस्कस द सुटेबिलिटी ऑफ रोवन सिस्टम ऑफ बोनस पेमेंट फॉर JBL सिस्टर्स। देखिए इसमें कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आता है ना कि किसी भी सिस्टम की सुटेबिलिटी बताओ, तो आपको उसके एडवांटेजेस लिखने हैं, ऐसा नहीं कि इस कंपनी की स्पेसिफिक बात हो रही है। तो सबसे पहली चीज़ क्या होता है, रोवन स्कीम के अंदर जो है ना जो बोनस की कंप्यूटेशन वो प्रोपोर्शनेट बेसिस पे होती है। तो इसका मतलब ये है कि अगर वर्कर सिर्फ ये सोचे कि मैं फटाफट हाथ चला के काम पूरा कर लूं, तो उसे कोई ज़्यादा बोनस नहीं मिलेगा, तो वो हमेशा आउटपुट और टाइम के बीच में एक बैलेंस मेंटेन करके चलता है, ठीक है। यही फर्स्ट पॉइंट के अंदर एक्सप्लेनेशन लिखा हुआ है। सेकंड चीज़ जो रोवन में एडवांटेज होता है कि अगर प्लानिंग डिपार्टमेंट से गलती हो गई स्टैंडर्ड टाइम सेट करने में, विच इज़ द टाइम अलाउड, दिस इज द स्टैंडर्ड टाइम टाइम अलाउड, तो अगर इसको सेट करने में कुछ प्लानिंग डिपार्टमेंट से गलती हो भी गई तो उस केस में ऑर्गेनाइजेशन को उतना लॉस नहीं होता। अब कहोगे यहाँ तो ज़्यादा हो रहा था, अरे तो वो अकाउंट्स डिपार्टमेंट की वजह से हुआ ना, प्लानिंग डिपार्टमेंट की वजह से थोड़ी ना हुआ, समझ पाई बात। तो बेसिकली आपको एडवांटेजेस यहाँ पे रोवन सिस्टम के लिखने हैं। तो दिस वाज द क्वेश्चन नंबर 2। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। अ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैज़ परचेज्ड एंड इंस्टॉल्ड अ न्यू मशीनरी एट ए कॉस्ट ऑफ 24,90,000 टू इट्स एग्जिस्टिंग फ्लीट ऑफ 5 एग्जिस्टिंग मशीन्स। द न्यू मशीन हैज़ एन एस्टिमेटेड लाइफ ऑफ 12 ईयर्स एंड इज एक्सपेक्टेड टू रियलाइज 90,000 एज स्क्रैप वैल्यू एट द एंड ऑफ इट्स वर्किंग लाइफ। ओके,
तो हमने एक नई मशीन ऐड करी है, 5 मशीनें ऑलरेडी थी, नई मशीन ऐड करने से टोटल मशीनें 6 हो गई, नई मशीन की लाइफ 12 साल है, स्क्रैप वैल्यू 90,000 है। इसके अलावा क्या डेटा आपको गिवन है, बजटेड वर्किंग आवर्स आर 2496 बेस्ड ऑन 8 आवर्स पर डे फॉर 312 डेज। ओके, प्लांट मेंटेनेंस वर्क इज कैरिड आउट ऑन वीकेंड्स व्हेन प्रोडक्शन इज टोटली हॉल्टेड, द एस्टिमेटेड मेंटेनेंस आर आर 416, मेंटेनेंस में हमारे 416 आवर्स जाएंगे। ओके, इसके बाद ड्यूरिंग द प्रोडक्शन आवर्स मशीन सेटअप एंड चार्ज ओवरवर्क्स आर कैरिड आउट, कह रहा है इसके अलावा एक मशीन का सेटअप टाइम होता है जो कि प्रोडक्शन आवर्स में इंक्लूड है, ठीक है, और सेटअप आवर्स में कोई प्रोडक्शन नहीं होती। मोटी मोटी बात मैं आपको यहाँ से यहाँ तक समझा रहा हूँ कि प्रोडक्शन आवर्स आपके 2496 जो उसने बताए थे उसमें सेटअप टाइम भी इंक्लूड है और सेटअप टाइम में कोई प्रोडक्शन नहीं होती और 312 घंटे आपके सेटअप में चले जाएंगे। तो देखा जाए तो इफेक्टिवली हम 2496 माइनस 312 2184 आवर्स ही जो है इफेक्टिवली आप काम कर पाएंगे क्योंकि सेटअप टाइम में तो कोई प्रोडक्शन होगा ही। एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस जो है मशीनरी की 240,000 पर एनम है। मशीन को एक कंपोनेंट चाहिए जो कि हर हफ्ते रिप्लेस होगा 2400 में, तो अकॉर्डिंगली हम चीज़ें निकालेंगे। देर आर 3 ऑपरेटर्स टू कंट्रोल द ऑपरेशन ऑफ फुल 6 मशीन्स, हर ऑपरेटर को 30,000 पर मंथ प्लस 20% फ्रिंज बेनिफिट्स देते हैं। ओके, ये बहुत पुराना क्वेश्चन है और काफ़ी बार ये एग्जाम्स में आया हुआ, इसलिए वर्ड फ्रिंज बेनिफिट यूज़ किया गया है, अदरवाइज ये वर्ड यूज़ नहीं होता। फ्रिंज बेनिफिट्स का मतलब होता है कोई भी एडिशनल अमाउंट अगर एम्प्लॉयज़ को पे किया जाता है। इलेक्ट्रिसिटी की बात है, प्रोडक्शन आवर्स इंक्लूडिंग सेटअप आवर्स, मशीन कंज्यूम 60 यूनिट्स पर आर। ओके, ड्यूरिंग द मेंटेनेंस द मशीन कंज्यूम्स ओनली 10 यूनिट्स पर आर, रेट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो है ₹6 है पर यूनिट। ओके, डिपार्टमेंट इन जनरल वर्क ओवरहेड्स एलोकेटेड टू द ऑपरेशन ड्यूरिंग लास्ट ईयर वॉज 5 लाख, और इस साल वो 10% इंक्रीज हो जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमने एक वर्किंग नोट निकाल लिया था इफेक्टिव मशीन आर के, वर्किंग नोट जरूर बनाने, मैं बार बार बता दूं 40-50% वेटेज होती है, और बनाने का बड़ा सिंपल तरीका है, जो छोटी से छोटी कैलकुलेशन है वर्किंग नोट में दिखानी है आपको। ऑपरेटर सैलरी, अब देखा जाए तो आपके पास 3 ऑपरेटर्स हैं, 30,000 पर मंथ पूरे 12 महीने के, और 20% फ्रिंज बेनिफिट्स दिए, तो टोटल आ गया 1296। अगर आप डेप्रिसिएशन की बात करें, 2490,000 जो है वो कॉस्ट है, 90,000 उसकी स्क्रैप वैल्यू है, 12 साल की उसकी यूजफुल लाइफ है, तो डेप्रिसिएशन पर एनम आपके पास कितना जाता है, 2,00,000 रुपये। समझ में आई बात? अब आगे अगर हम बात करें मशीन आर रेट की, तो इन्होंने अपने फॉर्मेट से निकाल रखा है, आप इसे आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हैं, इसका कोई स्टैंडर्ड फॉर्मेट नहीं होता कि आप ऐसे ही प्रेजेंट करें तो ऐसे ही नंबर मिलेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। ऑपरेटर सैलरी थी 1296,000, बट वो 6 मशीन्स की थी, ये सुनो, 6 मशीन्स की, तो डिवाइड बाय 6 किया, अब मेरी बात समझ पा रहे हैं। और अब मशीन आर रेट हम 2184 पे निकालेंगे क्योंकि वही हमारे इफेक्टिव वर्किंग आवर्स है, तो बेसिकली 1296,000 डिवाइडेड बाय 6 किया तो पर मशीन का 216,000 आ जाता है, उसको आपने 2184 से डिवाइड किया तो पर आर रेट आ जाता है 98.90। समझ में आई बात? इसके बाद अगर हम बात करें डिपार्टमेंटल इन जनरल ओवरहेड्स की, तो 5 लाख है और 10% बढ़ जाएंगे तो कितना हो जाएगा, 5,50,000, और अगेन 6 मशीन्स हमारे पास हैं, 5 थी एक और ऐड हो गई थी, और 2184 से निकल के हम पर आर रेट निकाल देंगे। इसके बाद डिप्रिसिएशन, वो तो पर मशीन का ही 2 लाख था, तो 2184 के हिसाब से आप निकालेंगे पर आर रेट आ जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी वर्किंग आवर्स के अंदर अगर हम बात करें, तो उसने बताया था 60 यूनिट्स पर आर कंज्यूम करते हैं इंक्लूडिंग द सेटअप टाइम, तो 2496 पे ही पूरा 60 यूनिट, 6 रुपये यूनिट है, बट मेंटेनेंस टाइम जो कि 416 है उसमें 10 यूनिट्स लगेंगे 6 रुपये पर यूनिट से, ठीक है, तो टोटल अमाउंट आपके पास यहाँ पे आ जाता है। और लेकिन आप इसकी पर यूनिट कॉस्ट जो निकालेंगे वो 2184 पे ही निकालेंगे, मतलब 898560 को आप 2184 से ही डिवाइड करेंगे, ऐसी 24960 को 2184 से, क्योंकि पूरा आपको मशीन आर रेट निकालना है तो वो एक स्टैंडर्ड 2184 ही रहेगा। कंपोनेंट रिप्लेसमेंट कॉस्ट थी 2400 पर में आपके लगते हैं और हर हफ्ते करना पड़ता है 52 वीक्स, तो टोटल कॉस्ट दिस, और 2184 से डिवाइड करेंगे तो पर आर रेट आ गया। इसके बाद मशीन की मेंटेनेंस कॉस्ट थी 2,40,000 पर एनम, एक ही मशीन की है, और तो इसको आप 2184 से डिवाइड करें, दिस कम्स आउट टू बी 109.89, तो टोटल आपका पर आर रेट जो है अगर आप देखें तो वो आ जाता है 822.34। इसने यहाँ डिवाइड कर रखा है इसे स्टैंडिंग और मशीन में, इसको आपको करने की जरूरत नहीं, आप सीधे एक सिंपल स्टेटमेंट भी बनाते हैं तो वो भी आपके लिए सफिशियंट है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4, दैट इज एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग की। द फॉलोइंग बजटेड इन्फॉर्मेशन रिलेट्स टू एन लिमिटेड फॉर द ईयर 2021। प्रोडक्शन एंड सेल्स प्रोडक्ट्स एक्स वाई जेड हैं 3, 1 लाख यूनिट्स, 80,000 यूनिट्स, 60,000, सेलिंग प्राइस है 90, 180, 140 पर यूनिट, डायरेक्ट कॉस्ट कितनी है 50 पर यूनिट, 90 पर यूनिट, 95।
मशीन डिपार्टमेंट मशीन आर्स पर यूनिट, एक यूनिट बनाने में कितने मशीन आर्स लगते हैं, प्रोडक्ट एक्स में 3 आर्स, प्रोडक्ट वाई में 4 आर्स, प्रोडक्ट जेड में 5 आर्स। असेंबली डिपार्टमेंट डायरेक्ट लेबर आर्स पर यूनिट 6, 4, 3। ओके, बहुत ही सिंपल सरल क्वेश्चन होता है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग का। द एस्टिमेटेड ओवरहेड एक्सपेंसेस जो है मशीन डिपार्टमेंट के इतने, असेंबली के इतने। ओवरहेड एक्सपेंसेस आर अपोर्शन टू द प्रोडक्ट ऑन द फॉलोइंग बेसिस, मशीन डिपार्टमेंट ऑन द बेसिस ऑफ मशीन आर्स, असेंबली डिपार्टमेंट ऑन द बेसिस ऑफ लेबर आर्स, आप जो है वो एलोकेशन करते हैं। आफ्टर अ डिटेल्ड स्टडी ऑफ द एक्टिविटीज द फॉलोइंग कॉस्ट पूल्स एंड देयर रिस्पेक्टिव कॉस्ट ड्राइवर्स आर फाउंड। तो अभी क्या कर रहे थे आप, सीधे सीधे मशीन डिपार्टमेंट के ऑन द बेसिस ऑफ मशीन आर्स, असेंबली डिपार्टमेंट के ऑन द बेसिस ऑफ डायरेक्ट लेबर आर्स एलोकेट कर रहे थे। अब आपने कॉस्ट ड्राइवर्स निकाले हैं मेन, तो आपने देखा कि एक मशीनिंग सर्विसेज है जिसमें 64,40,000 लगते हैं, मशीन आर्स के बेसिस पे उसे एलोकेट करना चाहिए और इतने आर्स पे उसे एलोकेट करना चाहिए। फैसी असेंबली सर्विस सेटअप कॉस्ट ऑर्डर प्रोसेसिंग परचेसिंग इन्फॉर्मेशन आपको गिवन है। देखिए एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन में ना हमेशा आपको एक चीज़ ध्यान रखनी कि एक तो होता है ट्रेडिशनल मेथड, ट्रेडिशनल मेथड जो आप एब्जॉर्प्शन बेसिस पे मशीन आर और डायरेक्ट लेबर आर के बेसिस पे निकालोगे, और एक ये जो कॉस्ट ड्राइवर्स गिवन होते हैं और इसमें सब कुछ हमेशा गिवन होता है, जैसे हम मशीन आर गिवन है, डायरेक्ट लेबर, मशीन सेटअप, कस्टमर ऑर्डर, परचेज ऑर्डर, कुछ भी हो सकता है ये, और उसकी सारी इन्फॉर्मेशन हमेशा आगे आपको गिवन होगी। तो अब चलिए सबसे पहले हम ट्रेडिशनल मेथड से एब्जॉर्प्शन बेस्ड कॉस्टिंग से देखते हैं, अपनी स्टेटमेंट बनाते हैं। सेल्स यूनिट कितनी है, 1,80,000, 60,000, ये सुनो। सेलिंग प्राइस कितना है, 90, 180 और 140, तो ये आपकी सेल्स वैल्यू आ जाती है। डायरेक्ट कॉस्ट कितनी है, 50, 90, 95, यही है। तो 1,00,000 × 50, 50,00,000, 80,000 × 90, 72,00,000, 60,000 × 95, 57,00,000, दिस इज द डायरेक्ट कॉस्ट। अब मेन आता है ओवरहेड का एलोकेशन। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देखिए भाई, मोटा मोटा बहुत ही सरल सिंपल तरीके से वर्किंग नोट्स में मैं आपको सीधा ले चलता हूँ इसके। यहाँ पर देखिए 100,000 units की प्रोडक्शन कर रहे हैं, एक यूनिट में मशीन आर कितने लग रहे हैं, 3, तो टोटल मशीन आर्स कितने लग गए यहाँ, 3,00,000। 80,000 × 4, 3,20,000, 60,000 × 5 कितना हो गया, 3,00,000। टोटल मशीन आर्स कितने लग गए, 9,20,000। मशीन डिपार्टमेंट की कॉस्ट कितनी है, 73,00,000, 3,60,000। आप इसको इस रेशियो में बांट दीजिए या 73,60,000 डिवाइडेड बाई 920 करके आप रेट निकाल लीजिए सबसे पहले, विच कम्स आउट टू बी हाउ मच, दिस कम्स आउट टू बी 8 per hour, फिर 8 × 3,00,000 दैट इज 24,00,000 rupees। आप देख रहे हैं यहाँ पर, इसको आगे देखते हैं, देखो हाँ रेट पर आर निकाल रखा है इन्होंने और फिर उससे मशीन आर से इंटू कर दिया, ठीक है, ये 7,360 आ गया। अब ऐसी असेंबली डिपार्टमेंट की अब बात करिए, 1,00,000 × 6 कितने हो गए, 6,00,000 hours। सेम वे 80,000 × 4 कितना हो गया, 3,20,000, 60,000 × 3 कितना हो गया, 180, तो टोटल लेबर आर्स कितने हो गए, 11,00,000। अब यहाँ पर आपकी कॉस्टिंग है 55,00,000, तो पर आर रेट कितना आ गया, 55,00,000 डिवाइडेड बाई 11,00,000 दैट इज 5, इसको आप इससे इंटू करिए तो 30,00,000, 16,00,000 और 9,00,000, टोटल कम्स आउट टू बी 55। तो ये आपकी मशीनरी डिपार्टमेंट की कॉस्ट और असेंबली डिपार्टमेंट की कॉस्ट जो है वो आपने एलोकेट कर दी ट्रेडिशनल मेथड से, ठीक है। ये देखिए ओवरहेड्स की कॉस्ट, तो टोटल कॉस्ट आपकी आ जाएगी, डायरेक्ट कॉस्ट आपकी गिवन थी ही, वो आपने निकाली ली थी, टोटल कॉस्ट आपकी आ गई, और फिर आप अपने प्रॉफिट्स निकाल देंगे, पहले एक्स में लॉस आ रहा है, वाई में प्रॉफिट है और जेड में आपका लॉस है, तो टोटल प्रॉफिट आपके आ गए। ये तो था एक बड़ा सिंपल सा तरीका, मेन है अब एक्टिविटी बेस्ड, इसमें तो और आसान है, कुछ नहीं है। देखो हमेशा ड्राइवर्स गिवन होंगे, उसकी इन्फॉर्मेशन गिवन होगी, बुद्धि लगानी ही नहीं है। सेल्स की यूनिट्स गिवन है, प्राइस गिवन है, सेल्स वैल्यू आ गई, डायरेक्ट कॉस्ट यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ वही है। ओवरहेड्स पे आ जाओ, अब सबसे पहले मशीनिंग सर्विसेज मशीन आर्स के बेसिस पे करना। मशीन आर्स आपने निकाल लिए थे यहाँ देखिए 3,00,323 और यहाँ पे भी 920 वही है, समझ में ही बात। तो आप क्या करेंगे, 64,40,000 को आप 920 से डिवाइड करेंगे, देखिए 64,40,000 को 920 से डिवाइड किया, रेट आ गया 7, तो 7 को अब आप यहाँ पर इंटू करिए सबसे, देखिए 7 × 3,00,000, ठीक है, उसके बाद आपका जो नेक्स्ट आए थे 3,20,000 और यहाँ आए थे 3,00,000, समझ में आया। सेम वे 3,00,000 × 7 किया ये हमने,
अब असेंबली का डायरेक्ट लेबर आवर्स के बेसिस पे ये भी आपने निकाल लिए थे, देखो यहाँ आपने निकाले थे ना 6,320,180, 11 लाख, वही 11 लाख गिवन है। तो अब यहाँ पे कॉस्टिंग कितनी है 44, तो 44 डिवाइडेड बाई 11 लाख 4 पर आर का रेट आ जाता है यहाँ पे आपका, ये सुनो, तो 4 पर आर, ये देखिए 4 पर आर का आपका रेट आ गया, ये सुनो। अच्छा ये नीचे बना के दे रखा है सब कुछ, हर छोटी से छोटी चीज़ है, देखो 6,320,180 4 से इंटू किया तो ये आपकी कॉस्टिंग आ गई सारी की सारी। फिर नेक्स्ट है सेटअप कॉस्ट, मशीन सेटअप 9,000। अब देखो वो भी गिवन है कि किसमें कितने सेटअप लगेंगे, क्या चाहिए आपको बताओ, कितनी खर्चा है 9 लाख का, तो मशीन सेटअप कितने लगेंगे, 9 लाख का खर्चा है 9,000, ठीक है, तो पर आर पर सेटअप कॉस्ट आ जाती है 100, इंटू करिए सेटअप कॉस्ट आ गई किसमें कितनी एलोकेट होगी। फिर ऑर्डर प्रोसेसिंग, कस्टमर ऑर्डर के बेसिस पे टोटल 7,200 ऑर्डर्स होंगे आपके, ठीक है, और उसमें भी किसके कितने होंगे वो आपको गिवन है, 2200, 2400, 2600, कभी कुछ होता ही नहीं इसमें एबीसी कॉस्टिंग में, तो 7,200 और वहाँ पे 7,20,000 कॉस्ट थी, तो 100 का जो है आपका रेट आ गया, ये सुनो, तो 2,20,000, 2,40,000, 2,60,000 ये आपकी ऑर्डर प्रोसेसिंग कॉस्ट आ गई, समझ में आ गया। इसके बाद अगर आप आगे बात करें परचेजिंग, 4 लाख है, परचेज ऑर्डर्स हैं 800, किस डिपार्टमेंट के कितने हैं 300, 350, 150, ठीक है, तो टोटल कितना आ गया आपका 800, ठीक है, तो अब यहाँ पे आपकी जो कॉस्टिंग थी दैट वाज 4 लाख, तो पर ऑर्डर कॉस्ट आ जाती है आपकी 500, और इनको आपस में इंटू कर देंगे तो आपकी परचेजिंग कॉस्ट आ गई। तो सारे ओवरहेड्स आपने एलोकेट कर दी ऑन द बेसिस ऑफ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडेड इन द क्वेश्चन, कुछ इसमें आपको कॉन्सेप्ट नहीं याद रखना, कुछ नहीं करना, बताओ क्या चाहिए, हमेशा एक नया क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा और कुछ नहीं करना, ड्राइवर्स की इन्फॉर्मेशन होगी, सारी इन्फॉर्मेशन, सारी वैल्यूज आपने पुट कर दी, टोटल कॉस्ट आ गई, यहाँ लॉस आया, यहाँ प्रॉफिट आया, लॉस आया, तो नेट में आप देखेंगे यहाँ पे आपका 10,40,000 रुपीज़ आ रहे हैं यहाँ। तो एक एबीसी कॉस्टिंग से करना, एक ट्रेडिशनल मेथड जिसको आप एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड भी कहते हैं, तो दोनों में बस सिंपल अंतर क्या है कि यहाँ पे आपके कुछ ड्राइवर्स आइडेंटिफाई होते हैं और आप बहुत ज़्यादा एक्यूरेट मैनर में ओवरहेड्स को जो है एलोकेट करते हैं, तो एक बेहतरीन क्वेश्चन एग्ज़ाम के लिए। बट ध्यान रखिए वर्किंग नोट्स खूब अच्छे से मन लगा के बनाने, कंजूसी नहीं करनी, नहीं तो 50% तक मार्क्स आपके कट जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 5, कॉस्ट शीट का एक डिटेल्ड कॉस्ट शीट का क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन। आरटी लिमिटेड हैज द फॉलोइंग एक्सपेंडिचर फॉर द ईयर एंडेड, रॉ मटेरियल परचेस्ड 5 करोड़, फ्रेट इनवर्ड, तो ये भी मटेरियल कंज्यूम के लिए निकलेगा, वेजेस पेड टू फैक्ट्री वर्कर्स, ये आपका डायरेक्ट वेजेस हो गया, रॉयल्टी पेड फॉर प्रोडक्शन डायरेक्ट एक्सपेंस, अमाउंट पेड फॉर पावर एंड फ्यूल डायरेक्ट एक्सपेंस, जॉब चार्जेस पेड टू जॉब वर्कर्स डायरेक्ट एक्सपेंस, स्टोर्स एंड स्पेयर्स का जो कंजम्पशन है वो फैक्ट्री ओवरहेड्स में आएगा आपका, फिर डेप्रिसिएशन ऑफिस बिल्डिंग के ऊपर है, फैक्ट्री बिल्डिंग पे नहीं है ये, रिपेयर एंड मेंटेनेंस प्लांट एंड मशीनरी का फैक्ट्री ओवरहेड, इंश्योरेंस प्रीमियम प्लांट एंड मशीनरी का फैक्ट्री ओवरहेड्स, उसके बाद फैक्ट्री बिल्डिंग का भी आपने पे किया, सेल्स ऑफिस बिल्डिंग का, तो सारी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं, एक्सपेंसेस पेड फॉर क्वालिटी चेक, ओके, ये वर्क कॉस्ट में आप ऐड करते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालने के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट पेड फॉर इम्प्रूवमेंट इन प्रोडक्शन प्रोसेस, ये भी आप वर्क कॉस्ट में ऐड करेंगे सो दैट आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाए, एक्सपेंसेस पेड फॉर पोल्यूशन कंट्रोल इन इंजीनियरिंग एंड मेंटेनेंस, ये आपका फैक्ट्री ओवरहेड्स का पार्ट है, सैलरी पेड टू सेल्स एंड मार्केटिंग मैनेजर सेलिंग ओवरहेड, जनरल मैनेजर को सैलरी पे करी, पैकिंग कॉस्ट पे करी, प्राइमरी पैकिंग, ओके प्राइमरी पैकिंग तो वर्क कॉस्ट में ऐड होती है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे आते हुए, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फिनिश कोड ये डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स में आएगा, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को पे किया, परफॉर्मेंस बोनस पे किया सेल्स स्टाफ को, वैल्यू ऑफ स्टॉक गिवन है, ओपनिंग स्टॉक्स एंड क्लोजिंग स्टॉक, तो रॉ मटेरियल ओपनिंग क्लोजिंग यूज होगा मटेरियल कंज्यूम के अंदर, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस इन्फॉर्मेशन थोड़ी ज़्यादा और कुछ भी नहीं है, अगर फॉर्मेट आपको याद है तो आप कर सकते हैं, मटेरियल कंज्यूम्ड, रॉ मटेरियल परचेज किया उसमें फ्रेट इनवर्ड ऐड होगा, ऐड ओपनिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल लेस क्लोजिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल, मटेरियल कंज्यूम आ गया, फिर डायरेक्ट वेजेस दैट इज वेजेस पेड टू फैक्ट्री वर्कर्स 25,20, देन डायरेक्ट एक्सपेंसेस हमारे पास लाइन से 3 गिवन थे 180, 350, 310, 840, ठीक है, इसके बाद हमारा आ जाता है प्राइम कॉस्ट, इसमें हम फैक्ट्री ओवरहेड्स को ऐड करेंगे, फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर हमारे पास क्या आएगा, सबसे पहले स्टोर्स एंड स्पेयर्स जो हैं वो हमारे पास आ जाते हैं 110,000 के,
इसके बाद हमारे पास रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस है, प्लांट एंड मशीनरी की इंश्योरेंस प्रीमियम है 28,200 का, फैक्ट्री बिल्डिंग का भी इंश्योरेंस प्रीमियम इसी में आएगा, ठीक है। फिर एक्सपेंसेस थे पोल्यूशन कंट्रोल इंजीनियरिंग एंड मेंटेनेंस 36,000, तो एक ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट आ गई। इसमें ओपनिंग वैल्यू जो है वर्क इन प्रोग्रेस की वो ऐड की जाएगी और क्लोजिंग जो है वो माइनस की जाएगी ताकि फैक्ट्री कॉस्ट आ जाए। अब फैक्ट्री कॉस्ट के अंदर आप क्या करते हैं, क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट जो है अपनी वो ऐड करते हैं, रिसर्च वाली जो कॉस्ट है वो ऐड करेंगे, स्क्रैप वैल्यू जो रिलाइज हुई फ्रॉम द सेल ऑफ वेस्ट जो कि आपको सबसे लास्ट में गिवन है, देखिए यहाँ पर 48,000 रुपीज़, ये आप माइनस करते हैं। प्राइमरी पैकिंग की कॉस्ट इसमें ऐड होगी जो कि आपको यहाँ गिवन है 46,000 ताकि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाए। ओपनिंग स्टॉक ऐड करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक माइनस करेंगे, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गया। फिर एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स के अंदर बेसिकली जो आपका डेप्रिसिएशन था ऑफिस बिल्डिंग का वो आएगा, जनरल मैनेजर की सैलरी, फीस पेड टू इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, सब एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स हैं। फिर सेलिंग ओवरहेड्स की अगर आप बात करें तो जितने भी सेल से रिलेटेड एक्सपेंसेस थे, दैट इज रिपेयर एंड मेंटेनेंस ऑफ सेल ऑफिस बिल्डिंग, ठीक है, दिख रहा है आपको। इसके बाद आपका बेसिकली जो उनके अमाउंट पे किए थे मैनेजर्स को, सेल स्टाफ को, परफॉर्मेंस बोनस, डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स में जो पैकिंग मटेरियल था रीडिस्ट्रीब्यूशन का, तो आपकी कॉस्ट ऑफ सेल। तो अगर फॉर्मेट आपको पता है तो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, बट अगर फॉर्मेट नहीं पता, हल्का सा भी मिस किया, क्योंकि इसमें सारी इन्फॉर्मेशन ए टू जेड गिवन है, तो फिर आप इस क्वेश्चन में कुछ ना कुछ मिस कर जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। द फाइनेंशियल बुक्स ऑफ ए कंपनी रिवील द फॉलोइंग डेटा फॉर द ईयर एंडेड 31st March 2020। ओपनिंग स्टॉक फिनिश गुड्स हैं 625 यूनिट्स, वर्क इन प्रोग्रेस 1 अप्रैल 2019 से 31 मार्च 2020 तक, रॉ मटेरियल कंज्यूम, डायरेक्ट लेबर, फैक्ट्री ओवरहेड्स, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स, प्रोडक्शन से रिलेटेड, डिविडेंड पेड, बैड डेट, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स, ठीक है, ये सब आपको इन्फॉर्मेशन गिवन है। इसके बाद आपको गिवन है इंटरेस्ट रिसीव, रेंट रिसीव, सेल्स इतने यूनिट्स हुआ, क्लोजिंग स्टॉक 415 यूनिट्स है, 91,300 का वर्क इन प्रोग्रेस। कॉस्ट रिकॉर्ड्स गिवन है आपको, फैक्ट्री ओवरहेड्स आर एब्जॉर्ब्ड एट 70% ऑफ डायरेक्ट वेजेस, एडमिन ओवरहेड्स जो है 15% ऑफ फैक्ट्री कॉस्ट, और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड जो है 6 पर यूनिट चार्ज होते हैं। ओपनिंग स्टॉक फिनिश गुड का 240 पर यूनिट है। कंपनी वैल्यूज WIP एट फैक्ट्री कॉस्ट फॉर बोथ फाइनेंशियल एंड कॉस्ट प्रॉफिट रिपोर्ट। फाइनेंशियल्स के हिसाब से और कॉस्टिंग के हिसाब से आपको स्टेटमेंट्स बनानी है और फिर एक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट बनानी है। तो फाइनेंशियल्स के लिए तो देखिए बड़ा आसान होता है बनाना, कुछ नहीं है, सारी जो जो पेमेंट्स हुई हैं वो डेबिट साइड डाल दो और जो जो अमाउंट आया सब क्रेडिट साइड डाल दो। देखो ओपनिंग स्टॉक, वर्क इन प्रोग्रेस, रॉ मटेरियल कंज्यूम, डायरेक्ट लेबर, फैक्ट्री ओवरहेड, एडमिन ओवरहेड, देख रहे हो आप सारी के साथ, डिविडेंड पे किया इवन, ठीक है, बैड डेट्स हो गया। अब आप कहोगे डिविडेंड पे तो एक्सपेंस नहीं होता, यहाँ दिमाग नहीं लगाना आपको, 144 सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, फिर उसके बाद जो भी आपने सेल्स वगैरह किए, जो भी पैसा आपके पास आया, जैसे इंटरेस्ट रिसीव्ड हुआ, रेंट रिसीव्ड हुआ, सेल्स का पैसा आया, उसके बाद क्लोजिंग स्टॉक आपको गिवन है 91,300, सीधे प्रॉफिट आ गया, तो फाइनेंशियल्स में कोई दिक्कत नहीं होती। अब बात आता है कि कॉस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से उसे किस तरीके से निकालें। तो सबसे पहले आप जो है वो कॉस्ट शीट तैयार करेंगे, वर्किंग नोट में आप आइए सीधे, आपको कॉस्ट शीट दिखेगी, देखिए कॉस्ट शीट यहाँ आपको दिख रही है। आप इंफॉर्मेशन अगर देखें तो आपके पास थी रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड की, ठीक है, डायरेक्ट लेबर 12,20,000, दोनों को ऐड किया, प्राइम कॉस्ट आ गया, फैक्ट्री ओवरहेड्स, अब ये आपको 844 नहीं लेने, यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आपको गिवन है, दैट इज 70% ऑफ डायरेक्ट वेजेस, तो इसका 70% आप लेंगे, दैट इज 8,54,000, दिस इज द फैक्ट्री कॉस्ट। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, ओपनिंग WIP ऐड करेंगे, क्लोजिंग WIP जो है वो आप माइनस करेंगे, तो क्लोजिंग WIP की इन्फॉर्मेशन आपको गिवन है, इवन ओपनिंग WIP की इन्फॉर्मेशन भी आपको गिवन है, दैट इज़ 92,000। यही फिगर क्यों आपने पिक कर ली सर, क्योंकि उसने क्वेश्चन में क्लियरली बोल दिया था कि WIP जो है वो फैक्ट्री कॉस्ट पे वैल्यू है, फाइनेंशियल और कॉस्ट दोनों के लिए, तो इसीलिए वही फिगर एज इट इज ले ली हमने। ये आ गया फैक्ट्री कॉस्ट ऑफ गुड्स प्रोड्यूस। अब इसमें एडमिन ओवरहेड्स ऐड किए जाते हैं, 15% ऑफ फैक्ट्री कॉस्ट, तो ये आ गया 5,64,540, ठीक है, तो ये आ गया कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब ये कितने यूनिट्स का है, देखो सेल हुआ था 12,615 यूनिट्स, क्लोजिंग स्टॉक आपके पास था कितना 415 यूनिट्स, ये सुनो, और ओपनिंग स्टॉक जो था दैट वाज ऑफ 625 यूनिट्स, ठीक है, तो आप फॉर्मूला लगाएं कि कितना यूनिट प्रोड्यूस हुआ होगा, तो हमें पता है फॉर्मूला इज ओपनिंग स्टॉक प्लस प्रोडक्शन माइनस क्लोजिंग स्टॉक इज इक्वल्स टू सेल्स, तो उस फॉर्मूले से आप करेंगे तो नंबर ऑफ यूनिट, वही इन्होंने प्लस माइनस किया हुआ है, तो नंबर ऑफ यूनिट प्रोड्यूस आ जाएगा 12,405। अब इसको आप 12,405 से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को डिवाइड कर दीजिए,
तो पर यूनिट प्रोडक्शन कॉस्ट आपकी आ गई 348 रुपीज़ 98 पैसा। ठीक है, इसके बेसिस पर जो है आप अपनी कॉस्ट शीट जो है वो प्रिपेयर करेंगे। देखिए सेल्स रेवेन्यू तो आपको गिवन ही था, उसमें तो कोई सेकेंड थॉट वाली बात ही नहीं है। ठीक है, कॉस्ट ऑफ सेल, ओपनिंग स्टॉक था 625 यूनिट्स, 240 से लेना है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आपने निकाल ही लिया। ठीक है, और क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू, क्लोजिंग स्टॉक हमारे पास 415 यूनिट्स था, तो पर यूनिट कॉस्ट ही सीधे इंटू कर देते हैं, सीधे ये दिखाने की ज़रूरत नहीं थी। तो ये आ गया प्रोडक्शन कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, इसमें सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड जो कि 6 रुपये पर यूनिट है, तो 12615 यूनिट्स यूनिट सोल्ड हुए हैं, 6 रुपये पर यूनिट से ऐड किया, कॉस्ट ऑफ सेल आ गई, तो ये आपके प्रॉफिट आ गए। ठीक है, अब इसके बाद जब आपका मेन चीज़ कवर हो गई, फाइनेंशियल और कॉस्टिंग रिकॉर्ड से आपने स्टेटमेंट बना ली, तो रिकंसिलिएशन बनाना इज़ नॉट द बिग डील। या तो आप कॉस्टिंग के प्रॉफिट से शुरू हो जाइए, कॉस्ट के प्रॉफिट से अगर आप शुरू होते हैं तो आप फाइनेंशियल्स को ठीक मानेंगे। ठीक है ना, उस हिसाब से करेंगे, और आप फाइनेंशियल से शुरू होते हैं तो कॉस्टिंग को ठीक मानेंगे। कॉस्ट रिकॉर्ड्स के प्रॉफिट के हिसाब से ये आया। अब जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स की ही आप बात करते हैं, ठीक है, बड़े आराम से मैं आपको एक आधा आइटम का ट्रीटमेंट सिखा देता, पर क्या दिला देता हूँ, सिखा क्या देता हूँ, आप आरटीपी कर रहे हैं तो आपको ऑब्वियसली आता ही होगा। यहाँ पे आपने लिए थे 564 540, ये सुनो, जबकि अगर आप फाइनेंशियल्स में देखें तो वही चीज़ आपने ली थी कितनी, 396, ये सुनो। तो अब देखिए दोनों में डिफरेंस कितना है, 168 540, प्लस करना है या माइनस, अब ये देखना है भाई। सीधी सी चीज़ है, फाइनेंशियल्स में आपने ये फिगर कम ली हुई है, 396 ली हुई है। अब फाइनेंशियल में अगर ये फिगर आपने एक्सपेंस की कम ली हुई है तो मतलब फाइनेंशियल के प्रॉफिट्स ज़्यादा हैं। भाई सीधा ये देखना है, एक्सपेंस कम लिया हुआ है या एक्सपेंस ज़्यादा लिया हुआ है, बस खत्म। एक्सपेंस कम लिया हुआ है तो फाइनेंशियल के प्रॉफिट्स ज़्यादा होंगे, एक्सपेंस ज़्यादा लिया हुआ है तो फाइनेंशियल के प्रॉफिट्स कम होंगे, और हमें फाइनेंशियल को ठीक मानना है क्योंकि हम कॉस्टिंग से शुरू कर रहे हैं। ठीक है, तो अब फाइनेंशियल्स में आपने एक्सपेंसेस की फिगर कम ले रखी है, मतलब वहाँ के प्रॉफिट्स ज़्यादा हैं और उसे आपको ठीक मानना है, तो आप इस फिगर को ऐड कर दीजिए। समझ में आई बात? सेम वे आप सारी की सारी कैलकुलेशन जो है उसी तरीके से करेंगे, एक एक आइटम का डिफरेंस कंपेयर करते हैं और अपनी रिकंसिलेशन स्टेटमेंट को बनाएंगे। तो रिकंसिलेशन स्टेटमेंट में मैं ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना, बिकॉज दैट्स नॉट अ बिग डील एंड इट्स अ वेरी सिंपल पार्ट फॉर यू। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज़ द क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। एस एम मोटर्स लिमिटेड इज अ मैन्युफैक्चरर ऑफ ऑटो कंपोनेंट्स, फॉलोइंग आर द डिटेल्स ऑफ एक्सपेंसेस फॉर द ईयर 1920। ओपनिंग स्टॉक मटेरियल का, क्लोजिंग स्टॉक परचेजेस, डायरेक्ट लेबर, फैक्ट्री ओवरहेड, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड। ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर 2021 द कंपनी हैज रिसीव्ड एन ऑर्डर फ्रॉम अ कार मैन्युफैक्चरर वेयर इट एस्टिमेट्स द कॉस्ट ऑफ मटेरियल एंड लेबर विल बी दिस एंड दिस। कंपनी चार्जेस फैक्ट्री ओवरहेड एज ए परसेंटेज ऑफ डायरेक्ट लेबर। ओके, फैक्ट्री ओवरहेड जो है वो एज ए परसेंटेज ऑफ डायरेक्ट लेबर चार्ज होता है, तो फैक्ट्री ओवरहेड रिकवरी रेट निकालना है तो फैक्ट्री ओवरहेड डिवाइड बाय डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, तो इससे हमारा आ जाता है 34%। एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड एज ए परसेंटेज ऑफ फैक्ट्री कॉस्ट बेस्ड ऑन प्रीवियस ईयर कॉस्ट। तो अगर हम थोड़ा सा इससे कॉस्ट शीट बनाने की कोशिश करें, ये हमारा ओपनिंग स्टॉक गिवन है और मटेरियल परचेज 1 करोड़ 80, क्लोजिंग स्टॉक गिवन है, मेटेरियल कंज्यूम आ जाएगा, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट ऐड करेंगे तो प्राइम कॉस्ट आ जाएगी, फैक्ट्री ओवरहेड ऐड करेंगे तो फैक्ट्री कॉस्ट आ जाएगी। ठीक है, तो एडमिन ओवरहेड्स की फिगर हम हमारे पास कितनी थी, 20,50,400, फैक्ट्री कॉस्ट आ गया 2,96,80,000, तो हमारे पास परसेंटेज आ गई कि हम कितना परसेंटेज फैक्ट्री कॉस्ट का एज एडमिन ओवरहेड लेते हैं, दैट इज 6.91%। अब ये क्यों निकाला है, क्योंकि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट ऐसी है। कॉस्ट ऑफ डिलीवरी ऑफ कंपोनेंट एट कस्टमर प्रमाइसिस इज एस्टिमेटेड टू बी दिस। कैलकुलेट द ओवरहेड रिकवरी रेट्स, ये हमने निकाल लिए दोनों। प्रिपेयर अ जॉब शीट कॉस्ट शीट फॉर द ऑर्डर रिसीव्ड एंड द प्राइस टू बी कोटेड इफ डिजायर्ड प्रॉफिट इज 25% ऑन सेल। तो देखिए बहुत सिंपल है, उसमें आपका मटेरियल लगना है 80 लाख का, लेबर लगनी है 40,50,000 की, फैक्ट्री ओवरहेड्स जो है हमने देखा था एज ए परसेंटेज ऑफ डायरेक्ट वेजेस रिकवर किया जाता है एंड विच वॉज 34% ऑफ दिस, तो फैक्ट्री कॉस्ट आ गई, इसका 6.91% फैक्ट्री ओवरहेड हो जाएगा। कॉस्ट ऑफ डिलीवरी आपको क्वेश्चन में गिवन है, टोटल कॉस्ट आ गई। ठीक है, इस पे अब आपको जो है प्रॉफिट्स ऐड करने हैं विच विल बी 25% ऑफ सेल्स या 1/3 ऑफ कॉस्ट, वट एवर यू कैन टेक इट। ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन में गिवन थे 25% ऑन सेल, तो 1/3 ऑन कॉस्ट ले लिया, तो ये सेल्स वैल्यू आप जो है कस्टमर को कोट करेंगे। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन, कुछ भी इसमें ऐसा टेक्निकल नहीं है। नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन।
Question number 8 of process costing. A company produces a component which passes through two processes. During the month of November 2020, material for 40,000 components were put into process 1, jisme se 30,000 units complete ho gayi and transfer hui process 2 mein. Those not transferred to process 2 were 100% complete as to material cost and 50% complete as to labor and overhead cost. Process 1 ki cost mein kya kya hua? Direct material, direct wages, factory overhead. Okay, to yahan pe statement of equivalent production lag raha hai, aapko banana hi padega. Kyunki sari units 100% complete nahi hai. Phir process 2 mein keh raha hai 28,000 units complete hui and transfer ho gayi finished goods stores mein. There was a normal loss with no salvage value of 200 units. There were 1800 units remained unfinished in the process, which is 100% complete as to material, 25% as regard to wages and overhead. Cost incurred given. Packing material cost is incurred at the end of the second process as protective packing and to be to the completed unit of production. Prepare a statement of equivalent production, cost per unit and process 1 account. बहुत ही सिंपल रिक्वायरमेंट है, ऐसा कुछ भी क्वेश्चन में टेक्निकल नहीं है. प्रोसेस 1 का स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन, 40,000 यूनिट्स हैं जिसमें 30,000 कंप्लीट हो गई 100% मटेरियल वाइज, लेबर वाइज, ओवरहेड वाइज, और बाकी जो बची आपकी 10,000 यूनिट्स 50% लेबर एंड ओवरहेड वाइज हैं और 100% मटेरियल वाइज. तो 10,000 100% मटेरियल वाइज 50-50, तो मटेरियल वाइज टोटल आ जाता है 40,000 यूनिट्स या 35,000 यूनिट्स. कॉस्टिंग आपको गिवन है, तो ये कॉस्टिंग आपने लिख ली और इसके आप नंबर ऑफ यूनिट्स से रिस्पेक्टिवली जो है आप डिवाइड कर देंगे तो कॉस्ट पर इक्विवेलेंट यूनिट आपका आ जाएगा. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी नहीं है. प्रोसेस 1 अकाउंट बनाना है इसके बाद. तो मटेरियल की कॉस्ट आपने लिख दी, लेबर की, ओवरहेड की. 30,000 यूनिट्स आपने प्रोसेस 2 में ट्रांसफ़र करे तो उसके लिए आप टोटल कॉस्ट ले लेंगे. और क्लोजिंग WIP जो है अब इसकी वैल्यू आपको निकालनी है. तो 10,000 देखिए यहाँ पे था, ये 10,000 इंटू 5,000 इंटू 10 और 5,000 इंटू 7 करके आप क्लोजिंग WIP की टोटल वैल्यू 160 निकाल लीजिए. वर्किंग नोट ज़रूर दिखाइएगा, मैटर करता है बहुत ज़्यादा. तो आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं है, इससे ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चन आप ICAI मॉड्यूल्स में कर चुके हैं. प्रोसेस 2 में आ जाते हैं. फिर 28,000 यूनिट्स एंड कंप्लीट हुई, 30,000 आई थी प्रोसेस 1 से, 28,000 कंप्लीट हो गई. नॉर्मल लॉस हुआ 200 यूनिट्स का, उसका ब्लैंक छोड़ देंगे. क्लोजिंग WIP 1800 जो कि 100% कंप्लीट है एज टू मटेरियल एंड 25% एज रिगार्ड टू वेजेस एंड ओवरहेड्स. तो इसमें 25-25% लेंगे. यहाँ आ गया 29,800, 28,450, 28,450, ठीक है. इसके बाद अब अगर हम आगे बात करते हैं तो कॉस्टिंग की, तो प्रोसेस 1 से कॉस्टिंग आई थी 7,35,000, वो जो आपके गुड्स ट्रांसफ़र हुए थे, ये कॉस्ट जो है प्रोसेस 2 की कॉस्ट बनेगी ना बच्चे, आया ना. और इसके बाद आपकी पैकिंग मटेरियल की कॉस्ट, डायरेक्ट वेजेस की, फैक्ट्री ओवरहेड, ये आपको गिवन है. तो लेबर की देखिए और फैक्ट्री ओवरहेड्स की देखिए. पैकिंग मटेरियल कॉस्ट को जो है अभी आपको यहाँ पे अलग से इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसने बोला है कि ये एकदम प्रोटेक्टिव पैकिंग है, कोई मेन कंपोनेंट नहीं है. तो इसीलिए इसे पर यूनिट पे बेसिस पे हम नहीं निकाल रहे. यूनिट्स आपने निकाली ली थी इक्विवेलेंट यहाँ पर, ठीक है, 29,800, 28,450, 28,450. तो उसके बेसिस पे आपकी पर यूनिट कॉस्ट जो है वो आ गई सारी की सारी, थोड़ा डेसिमल फिगर्स के अंदर आ रहा है. फिर आप प्रोसेस 2 अकाउंट बनाएंगे. ये प्रोसेस 1 से कॉस्ट आया, पैकिंग मटेरियल की कॉस्ट, डायरेक्ट वेजेस, फैक्ट्री ओवरहेड, नॉर्मल लॉस 200 है, कोई साल्वेज वैल्यू नहीं, फिनिश गुड 28,000 यूनिट्स बना इंटू 30.1644, तो ये 9,24,604 आ जाएगा. क्लोजिंग WIP की अगर हम बात करते हैं तो आपकी वैल्यू किस तरीके से निकलेगी. जो 1800 यूनिट्स थे, ठीक है, यहाँ पर देखिए मटेरियल वाइज 100% थे और ये 450 यूनिट्स पे, और प्राइसिंग आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं 24.6644, 2.5 और 3. तो इससे आप इनको रिस्पेक्टिवली इनटू करके अपनी कॉस्टिंग जो है क्लोजिंग WIP की निकालेंगे तो 46871 आपका आ जाएगा. तो एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, कुछ इसमें ऐसे टेक्निकल नहीं है और एकदम ICAI मॉड्यूल बेस पे इससे ज़्यादा टेक्निकल है. एक सिंपल क्वेश्चन प्रोसेस कॉस्टिंग का हमने यहाँ पर रिवाइज किया. क्वेश्चन नंबर 9, जैसे ही पर्दा शुरू करूँगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि पता नहीं कितनी जगह आपने क्वेश्चन देखा है और कितनी बार ये एग्जाम में आया हुआ है. ICAI मॉड्यूल में भी आपके गिवन है, प्रीवियस RTPs में भी ये क्वेश्चन आपको रिपीटेडली देखने को मिल जाएगा. तो कोई इसमें नया नहीं है कि मैं आपके साथ बैठ के इसे डिस्कस करूँ पूरा.
पब्लिक स्कूल है, 25 बसेस डिफरेंट डायरेक्शंस में जाती हैं, लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, द बसें जो है दो शिफ्ट में काम करती है, एक शिफ्ट में पहले जूनियर स्टूडेंट्स आते हैं, नेक्स्ट शिफ्ट में सीनियर स्टूडेंट्स को लेके आती है, उसके बाद सारे डिटेल्स, ड्राइवर सैलरी, लाए क्लीनर्स पूरा याद आ गया होगा आपको, सिटिंग कैपेसिटी भी देखो 40 स्टूडेंट, 2 किलोमीटर तक 25%, 4 किलोमीटर तक 50%, फिर फुल फीस देख रहे हो आप, पूरा क्वेश्चन एकदम सेम कॉपी पेस्ट मारा हुआ है, और ये पक्का किसी दिल्ली के टीचर ने जो है क्वेश्चन लिया है, क्योंकि एंड में क्या किया, अपनी कलाकारी दिखा दी। ड्यू टू पेंडेमिक लॉकडाउन इम्पोज ऑन स्कूल्स एंड द स्कूल रिमेन क्लोज्ड फ्रॉम अप्रैल 2020 टू दिसंबर 2020, ड्राइवर्स एंड क्लीनर्स वर पेड 75% ऑफ देयर सैलरी एंड रिपेयरिंग कॉस्ट रिड्यूस टू 75%। तो क्वेश्चन नया बन गया इससे इनके लिए, ठीक है, तो ये ढाई लाइनें ऐड कर दी कोविड की इसके अंदर, तो इससे सिर्फ आपकी जो कॉस्टिंग है थोड़ी बहुत कम हो जाएगी, बाकी सारी चीज़ें वही हैं। एक बहुत ही सिंपल सा ICAI मॉड्यूल का एज इट इज पिक किया हुआ क्वेश्चन, इसको आप देख लीजिए, और इसमें अगर कोई दिक्कत आती है तो आप कोर्स में भी वीडियोस लगे हुए हैं, ICAI मॉड्यूल के भी लगे हुए हैं सारे, वो देख सकते हैं। तो इसके बाद हम सीधे आएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट इज़ द स्टैंडर्ड कॉस्टिंग क्वेश्चन नंबर 10। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का बहुत ही सिंपल सरल क्वेश्चन। LM लिमिटेड प्रोड्यूसेस अ प्रोडक्ट SX4 व्हिच इज सोल्ड इन अ 10 kg पैकेट, द स्टैंडर्ड कॉस्ट कार्ड पर पैकेट ऑफ SX4 इज एज फॉलो, डायरेक्ट मटेरियल 10 kg एट 90 पर kg, डायरेक्ट लेबर 8 आवर्स 80 पर आवर सेट, वेरिएबल ओवरहेड्स फिक्स्ड ओवरहेड्स दिस, बजटेड आउटपुट फॉर अ क्वार्टर वॉज 10,000 kg, एक्चुअल आउटपुट आया 9,000 kg, एक्चुअल कॉस्ट फॉर दिस क्वार्टर आर एस फॉलो। तो एक्चुअल कॉस्ट के बेसिस पर ही हम सारा अपने स्टैंडर्ड डिज़ाइन करते हैं, डायरेक्ट मटेरियल 8,900 लगा, डायरेक्ट लेबर 7,000 आवर्स, वेरिएबल ओवरहेड फिक्स्ड ओवरहेड, और सारे वेरियंस उन्होंने मोटे मोटे आपसे पूछ ले, तो कोई लंबा चौड़ा क्वेश्चन नहीं है। अब देखिए डायरेक्ट मटेरियल आपका कितना लगा, 8,900 kg आपका डायरेक्ट मटेरियल जो है वो लगा, एक्चुअल आउटपुट आपका 9,000 kg था, तो उस हिसाब से 9,000 × 10 आपकी 90,000 जो है वो कॉस्टिंग आनी चाहिए थी, बट आपकी कॉस्टिंग कितनी आई, 8,900 × 92, दैट इज 818,800। तो सबसे पहले मटेरियल कॉस्ट वेरियंस हम निकाल रहे हैं, स्टैंडर्ड क्वांटिटी इंटू स्टैंडर्ड प्राइस माइनस एक्चुअल क्वांटिटी इंटू एक्चुअल प्राइस, ठीक है। तो ये आपका देखिए स्टैंडर्ड जो है 8,10,000 था, लेकिन आपका एक्चुअल आया प्राइस 818,800, तो ज़्यादा कॉस्टिंग आई है, तो ये आपका एडवर्स हो जाता है, ठीक है। इसके बाद अब बात करते हैं, कॉस्ट निकाल लिया तो प्राइस की, प्राइस जो है आपको 92 पड़ा, और यहाँ पर अगर आप देखें तो 90 था, तो 90 − 92 एक्चुअल प्राइस ज़्यादा पड़ा, एडवर्स आएगा, और एक्चुअल पे निकालते हैं हम इसे, प्राइस इज ऑलवेज पेड ऑन एक्चुअल क्वांटिटी अगर आपको याद हो तो, 8,900 kg पे, तो ये आपका एडवर्स आ गया। फिर यूसेज की हम बात करें, तो आपने यूज़ किया 8,900 जबकि स्टैंडर्ड 9,000 अलाउड था, तो कहीं ना कहीं आपने कम यूज़ किया, ये आपके लिए फेवरेबल हो जाता है, और यहाँ पे हम स्टैंडर्ड प्राइस लेते हैं तो 9,000 फेवरेबल आ जाता है। सो दिस प्लस दिस जो है आपका कॉस्ट वेरियंस के इक्वल आ रहा है, आप चेक कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल एकदम सरल क्वेश्चन है, कुछ इसमें ऐसा टेक्निकल नहीं है, मैं आपको बता दूं। नेक्स्ट आपका फिर लेबर कॉस्ट वेरियंस हम पहले निकाल लेते हैं, तो जो स्टैंडर्ड लेबर आवर्स आपके लगने चाहिए थे, देखिए 10 kg के पैकेट पे लगते हैं 8 घंटे, तो बड़े ध्यान से 9,000 kg का आउटपुट है, तो बड़ा सिंपल है 8/10, 10 kg के आउटपुट पे अगर 8 आवर्स लगे, समझ रहे हो, न्यूमरेटर में 8 आवर्स लिखा, नीचे रखा 10 kg, तो 9,000 kg पे कितने लगने चाहिए, 7,200 आवर्स, 80 पर आवर का रेट था, एक्चुअल आपका कितना लगा 7,000 आवर्स 82 पर आवर के हिसाब से, ठीक है। सो दिस माइनस दिस, ये आपका 12,000 एडवर्स आ जाता है, क्यों, क्योंकि आपके एक्चुअल कॉस्ट ज़्यादा लगी लेबर के ऊपर एज़ कम्पेयर टू स्टैंडर्ड। अब बात करते हैं रेट की, ठीक है, रेट किस पे किया जाता है, एक्चुअल पे 7,000, स्टैंडर्ड रेट था 80, आपने पे किया 84, ज़्यादा पे किया है तो एडवर्स ही आना है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं एफिशिएंसी वेरियंस की, तो एफिशिएंसी आपका जो स्टैंडर्ड आर्स आपके आए 7,200 आर्स, देखिए वैसे ही निकाल रखा है जो आपको बताया था, एक्चुअल आर्स 7,000, तो कहीं ना कहीं आपने आर्स कम लिए, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे किससे, स्टैंडर्ड प्राइस से, दैट इज़ 80, तो आपका 16,000 फेवरेबल आ जाता है, दिस प्लस दिस आपका 12,000 एडवर्स। बहुत सिंपल, आप देख रहे हैं कुछ भी इसके अंदर टेक्निकल पार्ट है ही नहीं, बताओ आपको और क्या चाहिए। इसके बाद वेरिएबल कॉस्ट वेरियंस की अगर हम बात करें, तो
अब देखिए डायरेक्ट लेबर आवर्स पे ही निकालेंगे कुछ इन्फॉर्मेशन, ये तो 7200 आवर्स जो है स्टैंडर्ड है, और 20 पर आवर के हिसाब से तो ये आ गया स्टैंडर्ड वेरिएबल कॉस्ट। एक्चुअल वेरिएबल कॉस्ट आई आपकी 140, तो कहीं ना कहीं आपकी एक्चुअल वेरिएबल कॉस्ट ज़्यादा ही है तो ये आपका एडवर्स हो जाता है, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं आपका फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरियंस, जो कि क्वेश्चन की लास्ट रिक्वायरमेंट है। आपके जो एक्चुअल फिक्स्ड ओवरहेड लगे वो कितने लगे, 2,60,000, और एब्जॉर्ब कितने किए आपने अगर देखा जाए, देखिए 250 रुपये आप ऑब्जर्व करते हैं 10 kg पे, तो 9,000 kg पे आपने किए होंगे 2,25,000, तो आपका 35,000 रुपीज़ का ये एडवर्स आ जाता है क्योंकि आपके एक्चुअल ओवरहेड्स आपके एब्जॉर्प्शन से ज़्यादा हुए। तो एक बहुत ही सिंपल सरल क्वेश्चन स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का। चलिए एक मार्जिनल कॉस्टिंग का बेहतरीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। आदित्य लिमिटेड मैन्युफैक्चर 3 डिफरेंट प्रोडक्ट्स एंड द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन हैज़ बीन कलेक्टेड फ्रॉम बुक्स ऑफ अकाउंट्स। क्या इन्फॉर्मेशन है ये देखते हैं। प्रोडक्ट सेल्स मिक्स गिवन है 35%, 35%, 30%, मतलब जो भी टोटल सेल्स होगी इतनी इतनी सेल्स इन प्रोडक्ट्स की होगी। सेलिंग प्राइस गिवन है, वेरिएबल कॉस्ट, टोटल फिक्स कॉस्ट, टोटल सेल्स, ठीक है। तो आप सीधे सेलिंग प्राइस माइनस वेरिएबल कॉस्ट करेंगे तो आपका कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद सेल्स मिक्स आपको जो है वो गिवन है, तो आप टोटल सेल्स को बाइफरकेट कर सकते हैं, 60 लाख का 35%, 60 लाख का 35%, 60 लाख का 30%, और यहाँ पर सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट करके आपकी पीवी रेशो आ जाएगी, ठीक है। अब पीवी रेशो आ गई आपको, और इंडिविजुअल एसटीयू की अगर आपको सेल्स पता लग गई, उस सेल्स पे आप पीवी रेशो को अप्लाई करेंगे तो कंट्रीब्यूशन आ जाएगा फ्रॉम एस, कंट्रीब्यूशन फ्रॉम टी, कंट्रीब्यूशन फ्रॉम यू, तीनों को टोटल करेंगे, टोटल कंट्रीब्यूशन, उसमें फिक्स कॉस्ट आप माइनस कर देंगे तो आपका जो है प्रॉफिट आ जाएगा। यस सुनो, एक तरीका ये हो सकता है। दूसरा इन्होंने किया हुआ है, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस किया, कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट पीवी रेशो निकाला, और पीवी रेशो को आप सेल्स मिक्स से इंटू कर दें, जो सेल्स मिक्स आपको गिवन है, तो अब कॉन्ट्रीब्यूशन पर रुपी ऑफ सेल आ जाता है। ये भी एक तरीका है, इन दोनों को आपने इंटू किया तो ये 47% आ जाता है। मतलब जो भी आपका मिक्स है, ये टोटल सेल है ना 60 लाख की, तो ये मिक्स सेल है एसटीयू की, तो मोटा मोटा पूरे मिक्स पे 47% का कॉन्ट्रीब्यूशन है, तो टोटल प्रेजेंट कॉन्ट्रीब्यूशन इन्होंने ऐसे निकाल लिया, प्रेजेंट प्रॉफिट निकाल लिए, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप निकाल सकते हैं, और जो मैंने तरीका आपके साथ ओरली भी डिस्कस किया वो तरीका भी जो है आप रेफर कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, इसमें ब्रेक इवन सेल्स जो है आपको निकालनी होंगी, तो फिर आपके लिए मेथड सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाता है जो इन्होंने यूज़ किया हुआ है, क्योंकि उसमें क्या है, जो भी आपकी फिक्स कॉस्ट आई है दैट इज़ 18 लाख, उसको आप सीधे जो आपका कॉन्ट्रीब्यूशन पर रुपी ऑफ सेल है उससे डिवाइड कर देंगे तो आपकी सीधे प्रेजेंट ब्रेक इवन सेल्स आ जाती है। तो ये प्रेजेंटेशन कंफर्टेबल इसलिए हो जाती है क्योंकि क्वेश्चन में ब्रेक इवन सेल्स भी आपसे पूछी गई है। फिर उसके बाद द कंपनी हैज़ करंटली अंडर डिस्कशन अ प्रपोजल टू डिसकंटिन्यू द मैन्युफैक्चर ऑफ प्रोडक्ट यू एंड रिप्लेस इट विद प्रोडक्ट एम व्हेन द फॉलोइंग रिजल्ट्स आर एंटिसिपेटेड। तो नया प्रोडक्ट यू की जगह एम आ रहा है, तो आपको बताना है पीवी रेशियो, टोटल कंट्रीब्यूशन, प्रॉफिट एंड ब्रेक इवन सेल्स फॉर द प्रपोज्ड प्रोडक्ट मिक्स। तो एकदम सेम तरीके से होगा, कुछ भी उसमें ये नहीं है कि नया हो जाएगा, वही सेलिंग कॉस्ट माइनस वेरिएबल कॉस्ट, कंट्रीब्यूशन, फिर पीवी रेशियो आप निकालेंगे 150/300, 200/400, 150/300, फिर सेल्स मिक्स आपका 50/25/25 है, तो कॉन्ट्रीब्यूशन पर रुपी ऑफ सेल आ जाएगा दोनों को इंटू करके, ठीक है। इन तीनों को सम करिए तो ये आपका आ गया 50%। इसके बाद इसको आप सीधे टोटल सेल 64 लाख है उस पर अप्लाई कर दीजिए, 32 लाख आ गया। फिर आप जो है फिक्स्ड कॉस्ट माइनस कर देंगे 18 लाख, तो प्रपोज प्रॉफिट आ गया। ब्रेक इवन सेल्स निकालने के लिए जो भी आपकी फिक्स्ड कॉस्ट है दैट इज 18 लाख, उसको 0.5 से कर दीजिए तो ब्रेक इवन सेल आ जाएगी 36 लाख। कुछ कंक्लूजन उससे उन्हें हमसे पूछा नहीं है, तो अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप एग्जाम टाइम पे एक बार जरूर देखिएगा। दैट इज द क्वेश्चन नंबर 11। आइए क्वेश्चन नंबर 12। आरएस लिमिटेड मैन्युफैक्चर्स एंड सेल्स अ सिंगल प्रोडक्ट एंड हैज एस्टिमेटेड सेल्स रेवेन्यू ऑफ 302.4 लाख ड्यूरिंग द ईयर बेस्ड ऑन 20% प्रॉफिट ऑन सेलिंग प्राइस। ईच यूनिट ऑफ प्रोडक्ट रिक्वायर्स 6 kg ऑफ मटेरियल ए एंड 3 kg ऑफ मटेरियल बी। तो दो तरह के मटेरियल चाहिए, एक मटेरियल ए, मटेरियल बी। मटेरियल ए चाहिए 6 kg, मटेरियल बी चाहिए 3 kg। प्रोसेसिंग टाइम है 4 hours मशीन शॉप पे और 2 hours असेंबली शॉप पे। फैक्ट्री ओवरहेड्स आर ऑब्जर्व्ड एट ए ब्लैंकेट रेट ऑफ 20% ऑफ डायरेक्ट लेबर आर। ओके, तो फैक्ट्री ओवरहेड डायरेक्ट वेजेस का 20% लेना है। वेरिएबल एंड सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स हैं 60 पर यूनिट सोल्ड। फिक्स सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स हैं 69,12,000। परचेज प्राइस गिवन है मटेरियल ए बी का, लेबर आर रेट गिवन है मशीन शॉप असेंबली शॉप के, ठीक है। इसके बाद ओपनिंग स्टॉक गिवन है, फिनिश स्टॉक मटेरियल ए बी का। आपको नंबर ऑफ यूनिट्स ऑफ प्रोडक्ट
proposed to be sold and selling price per unit निकालना है, production budget, material purchase budget. तो ऐसा जितना कोई technical question नहीं है, बस initially देखने में आपको लग सकता है कि क्या आ गया सामने, but ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर. आप देखिए, सबसे पहले आपको straight away sales revenue given है, सीधा सीधा start करिए. फिर आपके पास 20% जो है selling price के ऊपर margin given है, तो इसमें ऐसे आप अगर profit minus कर दें 20% of sales, तो आपके पास क्या जाएगा, total cost आ जाएगी. Fixed cost आपके पास जो है वो आप देखें यहाँ पर दिख रही है, fixed selling and distribution overhead इतना, ठीक है. तो अगर fixed selling and distribution overheads आपके इतने हैं, तो आपकी total variable cost आ गई, क्योंकि total cost में से fixed cost minus कर दें तो variable cost आ जाती है. भाई ये तो economics में भी पढ़ा है, costing तो छोड़ो आप, ठीक है. अब देखो variable cost में क्या क्या है, direct material है कितना 160 per kg, और एक यूनिट बनाने में कितना लगेगा 6 kg. तो एक यूनिट बनाने में हमारी मटेरियल ए की कॉस्ट कितनी आएगी 6 kg एट द रेट ऑफ 160 960. मटेरियल बी की कितनी आएगी 100 × 3 कितना 300. फिर लेबर रेट मशीन शॉप में 140 पर आ रहे हैं, 140 × 4 कितना हो गया 560. असेंबली शॉप के अंदर कितना हो गया आपका 2 hours, तो 2 hours × 70 कितना हो गया 140, ठीक है. इसके बाद उसने आपको बताया था कि जो फैक्ट्री ओवरहेड्स हैं 20% ऑफ डायरेक्ट लेबर आर जो है हम एब्जॉर्ब करते हैं, तो लेबर कॉस्ट कितनी है 560 प्लस 140, तो इसका 20% आपके फैक्ट्री ओवरहेड्स हो गए. वेरिएबल एंड सेलिंग ओवरहेड्स आपको गिवन है 60, तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट इतनी हो गई. अब टोटल वेरिएबल कॉस्ट आपकी इतनी लगेगी, पर यूनिट कॉस्ट आपकी कितनी आ गई 2160. तो आप निकाल सकते हैं इससे कि हमारी टोटल यूनिट्स जो हैं कितनी सोल्ड होंगी, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट सेल्स पे डिपेंड करती है, तो और इतनी कॉस्ट पर यूनिट आपकी आ रही है, तो आपने निकाल लिया कि हमारी बेसिकली कितनी यूनिट्स जो है वो सोल्ड होंगी. देखिए यहाँ पर आप एक चीज़ सोच सकते हैं कि वेरिएबल कॉस्ट तो प्रोडक्शन की होती है, लेकिन आप एक चीज़ समझिए कि ये जो आपने टोटल कॉस्ट निकाली है ना, टोटल वेरिएबल कॉस्ट, ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट ऑफ सेल्स है, क्योंकि आपने यहाँ पे सेल्स में से करना शुरू किया था सब कुछ. आप मेरी बात समझ रहे हैं, ये जो टोटल वेरिएबल कॉस्ट है इट इज़ नॉट ऑफ प्रोडक्शन, इट इज़ ऑफ सेल्स. इसलिए यहाँ पर उन दो डेटा को यूज़ करके हम नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड निकाल पाए. अब टोटल सेल्स आपकी इतनी थी, आपने 8000 यूनिट्स बेची हैं, तो आपकी सेल्स प्राइस पर यूनिट कितना जाता है 3780, जो कि क्वेश्चन की आपकी फर्स्ट रिक्वायरमेंट थी. आप देखिए नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोडक्ट प्रपोज टू बी सोल्ड एंड सेलिंग प्राइस पर यूनिट, तो वो आपने निकाल लिया सेलिंग प्राइस पर यूनिट और नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड कितना आया, समझ में. बट इस वजह से हमने कैलकुलेशन करी क्योंकि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थी. अब आपको बताना है प्रोडक्शन बजट और मटेरियल परचेज बजट. तो देखिए प्रोडक्शन बजट क्या होगा, वो डिपेंड करता है सेल्स पे. सेल्स है आपकी 8000 यूनिट, ये सुनो. क्लोजिंग स्टॉक आपको मेंटेन करना है फिनिश गुड का 3000 यूनिट, तो टोटल 11000 की रिक्वायरमेंट है, जिसमें 2500 का ओपनिंग स्टॉक है, तो आपको 8500 यूनिट जो है उसको प्रोडक्शन करनी पड़ेगी. परचेज बजट की बात करूं 8500 यूनिट्स, क्योंकि आपको प्रोडक्शन करनी है. मटेरियल ए कितना लगता है 6 किलो, बी लगता है कितना 3 किलो, तो इतना हमें जो है वो रिक्वायर्ड होगा. फिर हमें क्लोजिंग स्टॉक भी मेंटेन करना है 8000 किलो और 5500 किलो, ठीक है. तो टोटल हमें इतनी रिक्वायरमेंट होने वाली है, दिस रिक्वायरमेंट वॉज ऑफ फॉर प्रोडक्शन, और ये क्लोजिंग स्टॉक हमें मेंटेन करना है, तो टोटल रिक्वायरमेंट इतना हो गया. ओपनिंग स्टॉक हमारे पास ये पड़ा हुआ है, तो इतनी क्वांटिटी हमको परचेज करनी है. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है, इस क्वेश्चन को एग्जाम पॉइंट ऑफ टाइम पे रिवाइज एक बार जरूर करिएगा. चलिए बहुत ही अच्छे 4 थ्योरी के क्वेश्चन. राइट अ नोट ऑन कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट. देखिए कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टी के बीच में एक एग्रीमेंट होता है कि जो भी कॉन्ट्रैक्टर की कॉस्ट आएगी उसके ऊपर एक सर्टेन रीजनेबल अमाउंट ऑफ प्रॉफिट जो है कॉन्ट्रैक्टर ऐड करेगा और वो कॉन्ट्रैक्टी को पे करना होगा. जनरली कॉन्ट्रैक्टर इस तरह के एग्रीमेंट तब करते हैं जब जो मटेरियल के प्राइजेस या वेजेस के प्राइजेस फिक्स नहीं होते, या ओवरऑल आप ये कहिए कि कॉस्ट निकालना उस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट के लिए जो है वो काफ़ी अनअसर्टेनेबल होता है, उसे इजीली असर्टेन नहीं किया जा सकता, ठीक है. मटेरियल एंड लेबर के प्राइसेस स्टेडी नहीं होते, जैसा कि मैंने आपको बताया था. इसमें ऐसा हो सकता है कि कॉस्ट में किन चीज़ों को लिया जाएगा और किन चीज़ों को नहीं लिया जाएगा, उस पर म्यूचुअली एग्री दोनों पार्टीज़ कर सकती हैं. और सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि कॉन्ट्रैक्ट जो है एक रीजनेबल प्रॉफिट जो है कॉन्ट्रैक्टर को इसमें देता है. तो बहुत ही सिंपल सा थ्योरी क्वेश्चन. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ अपोर्शनमेंट ऑफ जॉइंट कॉस्ट अप टू द पॉइंट ऑफ सेपरेशन अमंग द जॉइंट प्रोडक्ट्स Using market value at the point of separation and net realizable value method is done. तो देखिए
मार्केट वैल्यू एट द पॉइंट ऑफ सेपरेशन में आप मार्केट वैल्यू यूज करते हो एट स्प्लिट ऑफ पॉइंट, लेकिन ये मेथड बड़ा मुश्किल हो जाता है यूज करना अगर स्प्लिट ऑफ पॉइंट पे जो है मार्केट वैल्यू उस प्रोडक्ट की नहीं है। नेट रियलाइजेबल वैल्यू मेथड के अंदर क्या होता है, ये कहीं ना कहीं जो मार्केट वैल्यू एट स्प्लिट ऑफ पॉइंट का मेथड है उसकी एक बहुत बड़ी लिमिटेशन को ओवरकम करता है। इसमें आप क्या करते हैं कि जब प्रोडक्ट फाइनल हो गया वहां पर उसका सेलिंग प्राइस लेते हैं, उसमें से आप जितनी भी पोस्ट स्प्लिट कॉस्ट है उसको माइनस करते हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस प्रॉफिट मार्जिन माइनस करते हैं और फिर जो वैल्यू आती है उस रेशो के अंदर आप कॉस्टिंग को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। सब आप प्रोसेस अकाउंटिंग में पढ़ चुके हैं और वही यहाँ पर आपको प्रैक्टिकली थ्योरी में लिखना है, इसमें और कुछ भी नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कस कॉस्ट क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन वेरिएबिलिटी एंड कंट्रोलेबिलिटी। तो देखिए अगर वेरिएबिलिटी की बात करें, फिक्स कॉस्ट होती है, वेरिएबल कॉस्ट होती है, फिक्स कॉस्ट रिमेन फिक्स, वेरिएबल कॉस्ट वेरी विद द लेवल आउटपुट, सेमी वेरिएबल कॉस्ट जो कि एक लेवल तक फिक्स होती है और उसके बाद वो वेरी करती है, ठीक है, जैसे आपका टेलीफोन बिल्स हो गया, इलेक्ट्रिसिटी बिल्स हो गया, तो वो सेमी वेरिएबल के अंदर आती है क्योंकि उसमें फिक्स कंपोनेंट भी होता है वेरिएबल भी। कंट्रोलेबिलिटी की बात करें तो ब्रॉडली जो है आपके पास दो तरह की कॉस्ट होती है, कंट्रोलेबल एंड अनकंट्रोलेबल कॉस्ट। कंट्रोलेबल कॉस्ट क्या होती है, बेसिकली वो कॉस्ट जो कंट्रोल की जा सकती है बाय कॉस्ट प्रॉफिट और इन्वेस्टमेंट सेंटर मैनेजर, इज कॉल्ड कंट्रोलेबल कॉस्ट। देखिए बड़ा सिंपल सी चीज़ है, अब जैसे कितनी प्रोडक्शन करनी है उस हिसाब से आपकी मटेरियल लगेगा, लेबर वेजेस लगेंगे, एक्सपेंसेस लगेंगे, तो ओवरहेड्स कुछ हद तक उस हिसाब से लगेंगे, तो ये कहीं ना कहीं कंट्रोल किया जा सकता है बाय द प्रोडक्शन मैनेजर, तो वो कंट्रोलेबल कॉस्ट हो जाती है। लेकिन क्या होता है कि कई बार जैसे सर्विस डिपार्टमेंट्स होते हैं उसकी कॉस्ट को आप प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स पे एलोकेट करते हो, ठीक है, और वो एक सेट मेथड से करते हो, तो वो चीज़ जो है प्रोडक्शन मैनेजर्स कंट्रोल नहीं कर सकते, वो सर्विस डिपार्टमेंट की कॉस्ट है जो उनके ऊपर आएगी ही आएगी, तो इस तरह की कॉस्ट जो आपकी क्या है अनकंट्रोलेबल कॉस्ट हो जाती है। नेक्स्ट आपका व्हाट आर द सेलिंग फीचर्स ऑफ बजट मैनुअल, बहुत ही सिंपल चीज़ है, बेसिकली इसके अंदर क्या होता है सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो उन लोगों के कि किस बेसिस पे आपने प्लानिंग करी, एक टाइम टेबल क्या था फॉर द प्रिपरेशन ऑफ ईच बजट, कॉपी ऑफ ऑल फॉर्म्स टू बी कंप्लीटेड बाय दोज रीजनेबल रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रिपेयरिंग बजट विद एक्सप्लेनेशन कंसर्निंग देयर कंप्लीशन इज इंक्लूडेड इन बजट मैनुअल। तो सारी एक कंप्लीट खाका, आपने जो भी बजट तैयार किए उस बजट को तैयार करने में जो जो चीज़ें इन्वॉल्व हुई वो सारी की सारी बजट मैनुअल के अंदर देखने को मिलती हैं। तो ये था बेसिकली एक छोटा सा ओवरव्यू बजट मैनुअल का। तो इसी के साथ ये आरटीपी आपका कंक्लूड होता है, हमने बहुत क्विकली इसको कवर अप करने की कोशिश करी। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 11 एंड क्वेश्चन नंबर 12, ये पांच क्वेश्चंस जो हैं आप एग्जाम पॉइंट ऑफ टाइम पे जरूर रिवाइज करके जाइए और अपने पांच पास्ट अटेम्प्ट के कम से कम मिनिमम पिछले पांच अटेम्प्ट के आरटीपीस करिए, उससे आपको एक बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस लेवल जो है एग्जाम में देखने को मिलता है। जय श्री श्याम।